हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विशाल और आज मैं आपको टीम बताऊंगा सिडनी सिक्सर्स वर्सेस हॉबर्ट ह्यूरिकेन्स की, जो कल होगा हमारा 13 जनवरी को। ये हमारा बिग बैश लीग का एक वुमेन बिग बैश लीग का एक मैच है। तो चलिए मैं आपको अपनी टीम बताना स्टार्ट करता हूँ। तो विकेट कीपर मैंने एलिजा हिली को लिया हुआ है। आप जियोजिया को भी ले सकते हैं। इन्होंने पिछली बार काफ़ी अच्छे पॉइंट्स कमाए थे और पिछली बार शायद 63 या समथिंग रन्स मारे थे, 60 अबव। आप इनको ले सकते हैं, लेकिन मैं एलिजा को लेना चाहूँगा क्योंकि वो इस समय अच्छी फॉर्म में है। और फिर मैं बात करूँगा बैट्समैन की, तो बैट्समैन में मैं लूँगा हैदर नाइट को, सारा मैकग्लेशन को और रियाक्स को। तो ये तीन मैं प्लेयर्स लूँगा एज अ बैट्समैन। और फिर बात करते हैं हमारे ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर्स में मैं सैदर वेट को लूँगा। इस बार मैं एलिजा पेरी को नहीं ले रहा क्योंकि तीन ऑलराउंडर्स ले सकते हैं और एलिजा पेरी से अच्छे मेरे को ये ऑलराउंडर्स लगते हैं। तो सैदर वेट, हेली मैथ्यूज एंड गार्डनर को। दोस्तों, ये मैरिजाना कैप और नीकर को मत लीजिए क्योंकि ये अपने नेशन के लिए खेल रहे हैं इस समय, तो कल का मैच नहीं खेलेंगे। तो हम बात करते हैं हमारे बॉलर्स की, तो बॉलर्स में मैंने हंटर, हेबन, स्मिथ और सारा एली को लिया हुआ है और ये मेरी टीम है। तो मैं अपनी नेक्स्ट करके आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बताता हूँ अपने। तो कैप्टन मैंने सैदरवेट और वाइस कैप्टन मैंने हैदर नाइट को लिया हुआ है। तो मैं अपनी टीम सेव करता हूँ यहाँ पे और एक प्रीव्यू दे देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं कि मैंने तीन बैट्समैन लिए हुए हैं अपने, मैकलेशन, हैदर नाइट और रियाक्स को। और नाइट मेरी वाइस कैप्टन है और ऑलराउंडर्स में मैंने तीन ऑलराउंडर है मेरे, मैथ्यूज़, गार्डनर और सैदरवेट। तो आप लोग चेंजेस ला सकते हैं ऑलराउंडर्स में, या वैसे कोशिश करिए कि लड़कियों में आप ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स लें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स लेते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा रहता है, पॉइंट्स आपके ज़्यादा बनते हैं। तो और क्योंकि मैंने बॉलर चार लिए हुए हैं, हंटर, हैबर्न, स्मिथ, एली। तो दोस्तों, क्या करते हैं, विश करते हैं कि कल का मैच हमारा काफ़ी अच्छा जाए। और अगर आपको ये टीम पसंद आई तो रखिए। तो नीचे आप एक सब्सक्राइब बटन होगा अगर आपको ये टीम पसंद आए, और अगर आप जीतते हैं तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि मैं आपको अपने और वीडियोस के बारे में अपडेट्स दे सकूं, आने वाले मैचेस के बारे में वीडियोस डाल सकूं। सो थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड डू सब्सक्राइब।